हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों कि मिक्सी रिपेयर होने के लिए आई है। दोस्तों ये साउंड बहुत ज़्यादा कर रही है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ कितने साउंड इसमें से आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। दोस्तों इस साउंड वाली प्रॉब्लम को रिपेयर करेंगे। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे, आपको पूरी जानकारी देंगे किस तरीके से इसको रिपेयर करना है। सबसे पहले आपका पीछे से इसका कवर खोल लेना है। तो दोस्तों इसका कवर मैंने खोल लिया और इसमें दोस्तों ओवरलोड लगा हुआ रहता है। आपको इसमें से थिम्बल निकाल लेना है। जिस तरीके से मैं निकाल लूँ, आपको दोनों थिम्बल निकाल के साइड में रख देना है इसको, कवर को। और दोस्तों फिर इसमें आगे एक नॉब लगी हुई रहती है जिससे हम इसको चालू करते हैं। नॉब के नीचे एक रोटरी स्विच लगा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर एक नट लगा हुआ है। तो नट खोल लेंगे और इसको रोटरी स्विच को भी बाहर निकालेंगे। तो इसको भी खोल लेते हैं आराम से। देखो जिस तरीके से मैंने खोला उसी तरीके से आपको खोल लेना और इसमें वापस इसको लगा देना इसके नट को, क्योंकि इधर उधर गिर जाएगा तो फिर दोस्तों मिलता नहीं है। इसकी चूड़ी अलग होती है। और इसमें जो मेन वायर लगी हुई है दोस्तों, मेन लीड की एक वायर लगी हुई है, इसको भी बाहर निकाल लेंगे। आप थिम्बल की एक पिन होती है दोस्तों, इसमें थिम्बल में लगी हुई है। आप इसको दबाओगे और पीछे की साइड खींचोगे थिम्बल को तो आराम से बाहर निकल जाता है। जिस तरीके से मैंने खोल लिया। और इसमें एक अर्थिंग की वायर भी लगी हुई है, इसको भी खोल लेंगे। हमारी जो मेन लीड है दोस्तों वो साइड में हो जाएगी। तो दोस्तों ये मैंने साइड में कर दी। और अभी इसमें जो पेंच लगे हुए हैं मोटर निकालने के लिए, मोटर निकालनी पड़ेगी हमें बाहर। तो दोस्तों ये पेंच भी खोल लेंगे। और ऊपर इसमें टेप लगी हुई है दोस्तों, मुझे लगता है टूटी भी होगी। और अब इसकी कपलिंग खोल लेते हैं दोस्तों। कपलिंग खोलने के बाद फिर इसकी मोटर को बाहर निकालेंगे। तो देखो दोस्तों मैं इसकी कपलिंग खोल रहा हूँ। ये कपलिंग टूट भी गई, क्योंकि कई बार टूट जाती है चोट मारने से। आपको भी इसी तरीके से कपलिंग को खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों देखो कपलिंग खुल चुकी है। ये क्लॉकवाइज आपको चोट मारनी पड़ेगी इसमें, तब जाके खुलेगी। तो देखो इसमें चिपका रखा है किसी ने पहले भी, जिसके नीचे के ठिए थे जिसमें पेंच लगते हैं वो सब टूटे हुए हैं। देखो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये वाले किसी ने पहले भी इसको चिपका रखे हैं। तो दोस्तों इसको साइड में रखते हैं और इसकी मोटर को बाहर निकालते हैं। मोटर बाहर निकालने के लिए भी इसमें दो पेंच और लगे हुए हैं ऊपर की साइड में। तो ये दोनों पेंच भी खोलेंगे। तो दोनों पेंच में खोल चुका हूँ और अब मोटर को बाहर निकालते हैं। दोस्तों आपको ये मोटर आराम से बाहर निकाल लेनी है। इसमें खांचे बने होते हैं साइड में, खांचों से बाहर निकलेगी। तो इसमें साइड में जो खांचे बने होते हैं उन्हीं से बाहर निकालना है इसको। तो दोस्तों देखो मोटर बाहर निकल चुकी है। और अब इसमें जो बोल्ट लगे हुए हैं तो बोल्ट को खोल लेते हैं। इसमें दो बोल्ट लगे हुए हैं मोटर में, दोनों बोल्ट को खोलेंगे। तो दोस्तों आपको भी दोनों बोल्ट खोल लेना है और मोटर को खोल के फिर इसमें देखते हैं इसका कौन सा बैरिंग खराब है। इसमें दो बैरिंग लगे हुए हैं। ये एक बैरिंग है, एक बुश भी लगा हुआ होता है बोसी में। एक बैरिंग होता है, एक बुश होता है। और बोसी में दोनों बुशी होते हैं लगे हुए। और दोस्तों मोटर से हम कार्बन को बाहर निकाल लेते हैं। इसमें कार्बन निकालने के लिए आपको इसमें एक पत्ती होती है बनी हुई, पत्ती आप सीधी करोगे तो आराम से बाहर खींचोगे तो निकल जाता है। तो दोस्तों देखो मैंने कार्बन को बाहर निकाल लिया और मोटर भी हमने खोल दिए। दोस्तों अभी देखते हैं इसका कौन सा बैरिंग खराब है, कौन सा बुश खराब है। तो देखते हैं दोस्तों, देखो इसमें आगे भी थोड़ी चाल है, आगे की साइड भी। और इसमें पीछे का जो टापा है दोस्तों उसको भी देखते हैं। इसमें गोली होती है, ये गोली आपको रख लेनी है। अगर गोली खो गई दोस्तों फिर इसमें चाल बहुत ज़्यादा रह जाएगी, आपको गोली लगानी पड़ेगी इसमें। और मैं इसको साफ्ट को बाहर निकाल लेता हूँ, आर्मेचर को। ये हमें घिसना पड़ेगा ऊपर से। ये मेरे एक मार की मदद से घिस रहा हूँ दोस्तों। तो आपको भी इसी तरीके से घिस लेना है। अगर आपकी ना निकले साफ्ट तो मेरी तो साफ्ट निकल गई, इसमें जंग लगा हुआ था। और दोस्तों मैं इसका पीछे वाला जो कवर है इसको भी देख लेता हूँ। उसमें एक बुश लगा हुआ है, कि बुश तो इसका ख़राब नहीं है। तो अभी मैं इसमें लगा के देखता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखो कहीं बुश तो ख़राब नहीं है। तो दोस्तों इसका बुश ख़राब है पीछे वाला। देखो इसमें कितनी चाल है बुश में। इसमें बुश इसका बाहर निकालते हैं और इसको बुश को बाहर निकाल के इसको फिर नया लगाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसकी कार्बन प्लेट भी खोल लेनी है। इसमें कार्बन प्लेट में पेंच लगे हुए हैं। तो दोस्तों मैंने चारों पेंच खोल लिया और कार्बन प्लेट को साइड में रखते हैं। और अब इसमें बुश लगा हुआ है, देखो ये वाला इसमें बुश है। और अब बुश को भी बाहर निकालेंगे। और दोस्तों पीछे वाली प्लेट में एक नट लगा हुआ है, तो उस नट को भी खोल लेंगे। इसको बाहर निकालना पड़ेगा हमें। और इसमें अंदर एक बोल्ट लगा हुआ है, तो बोल्ट को बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों मैंने बाहर निकाल लिया। और अब इसका बुश बाहर निकालते हैं। बुश बाहर निकालने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके पास में पेंचकस हो, पेंचकस की मदद ले लेनी है। मेरे पास में टोमी है दोस्तों, पेंचकस की मदद से निकल नहीं पाएगा सही से। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ देखो पेंचकस की मदद से निकालने की, बाकी निकल नहीं रहा। तो मैं एक टोमी ले लूँगा दोस्तों। मेरे पास में टोमी है, तो टोमी की मदद से मैं इसको बाहर निकालूंगा। देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरीके से। ये टोमी की मदद से मैंने एकदम से बाहर खींच दिया इसको, आराम से निकल गया। पेंचकस की मदद से निकल नहीं पाता। और अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ। देखो इसमें बुश लगा के इसमें कितनी चाल है। तो देखो दोस्तों इसमें कितनी चाल आ चुकी है, घिस चुका है बिल्कुल बुश। इसी वजह से इतनी आवाज़ कर रहा था, क्योंकि ये लग के चल रही थी मिक्सी आर्मेचर अंदर मोटर में लग के चल रहा था। और ये हमारे पास में न्यू बुश है दोस्तों। देखो इसमें कितनी भी चाल नहीं है। वो वाला जो बुश था हमारा वो बिल्कुल घिस चुका है। देखो मैं आपको दोबारा से दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसमें नया बुश लगाएंगे दोस्तों। इसमें एक बुश प्लेट लगी हुई होती है, ये बुश प्लेट भी हमें बाहर निकालनी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो किस तरीके से आपको इसको बाहर निकालनी है। आप पेंचकस इसमें नीचे की साइड डालोगे और पेंचकस को थोड़ा टेढ़ा करोगे तो दोस्तों ये बुश प्लेट आराम से बाहर निकल जाती है। तो देखो मैं आपको थोड़ा जूम करके भी दिखा देता हूँ किस तरीके से मैं इसको निकालूंगा। तो देखो मैंने इसको जूम कर दिया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखो मैं इसमें पेंचकस नीचे की साइड फंसा दिया और मैं पेंचकस को टेढ़ा करूँगा जैसे ही, तो ये दोस्तों बुश प्लेट ऊपर से बाहर निकल जाती है। तो ये देखो बुश प्लेट आराम से निकल चुकी है। इसमें नंदा भी है लगा हुआ, नंदा में थोड़ा ऑयल भी डालेंगे। और ये हमारा बुश प्लेट है, ऊपर वाली जो बुश प्लेट लगी होती है हमारे बुश के ऊपर, तो उसको थोड़ा सीधा कर लेता है, क्योंकि मुड़ गया। हमने जो बुश को बाहर निकाला था दोस्तों, इस कारण से मुड़ गया और सीधा हो गया, मतलब थोड़ा ही। अब इसको थोड़ा मोड़ लेते हैं, नीचे की साइड दबा लेते हैं इसकी जो पत्ती है। तो देखो मैंने हल्का हल्का नीचे की साइड दबा लिया। और अब मैं नंदा लगा लेता हूँ। नंदे में थोड़ा ऑयल डालूंगा दोस्तों। आपको इंजन ऑयल इसमें डाल देना है, जिससे कि बुश में चिकनाहट रहे
और मैं नया बुश लगा लेता हूँ। नया बुश लगाने के बाद दोस्तों बुश प्लेट लगा लेता हूँ। ये बुश प्लेट है हमारी, आपको ये सीधा जरूर कर लेना है, थोड़ा थोड़ा इनको, बहुत ज़्यादा सीधा नहीं करना, नहीं तो फिर आपसे लग भी नहीं पाएगा। तो दोस्तों देखो मैंने इसको बिठा दिया और अब मैं क्या करूँगा, पेचकस की मदद से इसको ऊपर से चोट मारूंगा। एक साइड से आपको दबा लेना है, जिस तरीके से देखो मैंने शोएब भाई को पकड़ा दिया एक साइड से, और अभी मैं दूसरी साइड से इस पर चोट मारूंगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको भी इसमें चोट मारनी है, एक साइड से दबाना है और दूसरी साइड से इस पर चोट मारोगे तो ये बुश प्लेट नीचे दब जाएगी। दोस्तों देखो जिस तरीके से मैं इस पर चोट मार रहा हूँ, आपको भी इसी तरीके चोट मारनी है इसमें, और इसको बुश प्लेट को नीचे की साइड दबा देना है। तो दोस्तों अभी बुश प्लेट लग जाएगी आराम से। बुश प्लेट लग चुकी है, देखो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा इसको साफ कर देता हूँ। बुश प्लेट मैंने अच्छे लगा दिया, मतलब इसको दबा दिया अच्छे से। तो आपको भी इसी तरीके से इसको दबा देना और अच्छे लगा देना है। और मैं इसमें थोड़ा इंजन ऑयल लगा देता हूँ उसकी साफ्ट पे, जो हमारा आर्मीचर है, आर्मीचर की साफ्ट पे इंजन ऑयल लगा के मैं इसको चला के देख लेता हूँ सही चल रहा है कि नहीं। आर्मीचर हमारा बिल्कुल सही चल रहा है। और दोस्तों अभी इसमें बैरिंग लगा हुआ है, एक 6200 नंबर का एक बैरिंग लगा हुआ है इसमें। तो दोस्तों इसको बाहर निकालते हैं और बाहर निकाल के इसमें नया बैरिंग लगाएंगे, क्योंकि ये बैरिंग भी दोस्तों इसमें भी चाल है बैरिंग में, ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। इतनी ज़्यादा जो आवाज़ कर रहा है दोस्तों बैरिंग की वजह से आवाज़ कर रहा था, क्योंकि बैरिंग की जो गोली होती है वो घिस चुकी है। आपको इस पर साफ्ट की मदद से चोट मारनी है और इसको नीचे की साइड में चोट मारोगे तो निकल जाएगा आराम से। देखो दोस्तों आपको किसी चीज़ पे रख लेना है, नहीं तो क्या होगा कि टूट जाता है। इसकी प्लेट जो होती है मोटर की, जो ऊपर का कवर होता है, टूट जाता है। तो आपको किसी चीज़ पे रख के इस पर चोट मारना है, जिससे कि आराम से बैरिंग बाहर निकल सके और मोटर का कवर टूट ना जाए दोस्तों। तो देखो बैरिंग हमारा बाहर निकल चुका है। ये हमारे पास में 6200 नंबर का बैरिंग है, 6200 खाली, 6201 या 6202 नहीं है, 6200 है खाली दोस्तों। तो उसको ठोक लेते हैं। आपको किसी साफ्ट की मदद से इस पर चोट मारनी है नीचे रख के, जिस तरीके से मैं चोट मार रहा हूँ दोस्तों, आपको भी इसी तरीके से चोट मार लेनी है और बैरिंग को अच्छे से ठोक देना है, पूरा अंदर तक ठोक देना है इसको। तो दोस्तों देखो हमारा बैरिंग ठुक चुका है। अभी मैं आपको इसको चला के दिखा रहा हूँ, देखो बिल्कुल साइलेंट चल रहा है। और मैं इसको आर्मीचर को लगा लेता हूँ बैरिंग में। आर्मीचर लगाने के बाद देखो दोस्तों अभी बिल्कुल सही है, इसमें जो चलती है वो बैरिंग उसमें बहुत ज़्यादा चलती है बैरिंग में। और अब इसको मोटर को फिट कर लेते हैं। मोटर को फिट करने के लिए आपको जिस तरीके से हमने खोला दोस्तों, उसी तरीके से आपको इसको बंद भी करना है। और दोस्तों हमने जो नीचे वाला इसका कवर था, उस पर से कार्बन प्लेट खोली थी, अब कार्बन प्लेट को भी आपको लगा देना है। इसमें 4 पेंच लगे हुए थे, तो मैंने 4 पेंच इसके लगा दी कार्बन प्लेट के। और दोस्तों मोटर का नीचे वाला कवर भी लगा लेते हैं। आपको ये कवर लगा के इसमें जो इसके बोल्ट थे दोस्तों, आपको कस देना है अच्छे से। और हम मोटर के बोल्ट लगा लेते हैं। मोटर के दोनों बोल्ट इसमें लगा के 10 नंबर की टोमी से इनको कस देंगे दोस्तों। मैंने एक बोल्ट लगा लिया और अब दूसरा भी लगा लेता हूँ मैं। तो हमारे पास में 10 नंबर की टोमी है दोस्तों। 10 नंबर की टोमी से हमने इसको 6 कस लेना है। तो मैंने इसके बोल्ट 6 कस लिए और मैं थोड़ी चोट मार लेता हूँ, जिससे कि मोटर फ्री हो जाए। थोड़ी जाम चल रही है दोस्तों, देखो बिल्कुल फ्री हो चुकी है मोटर। और अब मैं क्या करूँगा, इसमें पीछे ऑयल डाल दूँगा, थोड़ा ऑयल इसलिए डाल रहा हूँ जिससे कि साफ्ट थोड़ी फ्री चले दोस्तों। मैंने इसमें देखो, क्योंकि पीछे इसमें बुश लगा हुआ है, आगे तो बैरिंग है, आगे उसमें हमें ऑयल डालने की जरूरत नहीं है। और ये गोली है दोस्तों, ये गोली आपको उसमें जरूर डाल देनी है पीछे की साइड में। ये गोली डालते हैं और गोली डालने के बाद इसमें जिसका पीछे का बोल्ट था, बोल्ट लगा देंगे। आपको बोल्ट इस हिसाब से कस लेना है दोस्तों कि इसमें चाल ना रहे, ये मोटर ये आर्मीचर है हमारा ऊपर नीचे ना हो दोस्तों। इस तरीके से आपको उसको कस लेना है। तो दोस्तों देखो मैंने जितना इसको कसना था मैंने कस दिया, मैंने इसकी सेटिंग करके और ऊपर से इसमें मैं नट लगा दूंगा। तो दोस्तों मेरे पास में नट है, देखो इसका मोटर वाला जो नट था ऊपर लगा हुआ इसमें, तो ये नट हम लगा देंगे और इसको आपको कस देना है अच्छे से, जिससे कि कहीं लूज ना हो जाए। और दोस्तों मैंने नट कस दिया और मैं देख लेता हूँ, देखो मोटर बिल्कुल सही चली है, इसमें चाल भी नहीं है कितनी भी। और दोस्तों कार्बन लगा लेंगे इसके। कार्बन लगाने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, पूरा स्प्रिंग अंदर डाल देना है। स्प्रिंग अंदर डालने के बाद इसमें एक पत्ती लगी हुई है दोस्तों, पत्ती को देखो आपको किस तरीके से इसमें लगाना है। तो मैं इसका स्प्रिंग अंदर डाल रहा हूँ और कार्बन को लगा देता हूँ दोस्तों। जिस तरीके से मैं लगा रहा हूँ आपको भी इसी तरीके से लगाना है। तो मैं साइड में एक पत्ती है, पत्ती भी इसमें फंसा देंगे, जिससे कि हमारा कार्बन बाहर ना निकले। तो एक कार्बन तो मैंने लगा दिया और अब दूसरा कार्बन भी लगा लेंगे। दूसरे कार्बन को लगाने के लिए भी यही करना पड़ेगा। इसमें कार्बन फंसाते हैं। कार्बन फंसाने के बाद इसमें जो स्प्रिंग है दोस्तों, स्प्रिंग को अंदर डालेंगे पूरा कार्बन प्लेट में, जिसका होल है। तो और ऊपर से इसमें पत्ती लगा देंगे, जो इसमें पत्ती लगी हुई है दोस्तों ऊपर, देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वाली पत्ती है। तो आपको ये वाली पत्ती इसमें लगानी है। वायर आपको दूसरी तरफ नहीं लगा देनी है, जो जिधर की वायर है वो उधर ही लगानी है, नहीं तो आपकी मोटर ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों देखो हमारे दोनों कार्बन लग चुके हैं। अब मोटर को बॉडी में फिट कर लेते हैं दोस्तों। बॉडी में फिट करने के लिए जिस तरीके से हमने निकाली थी उसी तरीके से मैं खांचा है दोस्तों बना हुआ। अभी थोड़ा क्या है कि रबड़ इसमें, ये रबड़ मोटर को नीचे जाने नहीं दे रही। मैं थोड़ा इसको कोशिश कर रहा हूँ अंदर पुछाने की। तो दोस्तों देखो मैं इसको पुछा रहा हूँ, ये रबड़ थोड़ा फंस रही है। रबड़ फंसने की वजह से मोटर अंदर नहीं जा पा रही। तो मैं थोड़ा इसको रबड़ को बाहर निकाल लेता हूँ, क्योंकि मोटर आराम से अंदर चली गई। और इसमें अच्छे बिठाने के बाद इस पर रबड़ पे इसमें 2 पेंच लगे हुए थे दोस्तों, दोनों पेंच भी लगा देंगे ऊपर। इसमें ऊपर की साइड ही 2 पेंच लगे हुए थे दोस्तों, ये दोनों पेंच हमें लगा देने हैं इसमें। तो ये देखो मैं जहाँ पे पेंच लगा रहा हूँ, ये वाले हमने खोले थे इसमें से। एक पेंच तो ये, एक दूसरी साइड में पेंच है दोस्तों। दोनों पेंच हमारे लग गए दोस्तों। अब ये मोटर है, मोटर का जो ऊपर वाला कवर था दोस्तों, जो हमारी बॉडी का कवर था, अब इसको भी लगा लेते हैं। इसको लगा ले दोस्तों। इसमें नीचे से भी 4 पेंच लगे हुए थे, 4 पेंच को हम लगा लेंगे दोस्तों। इसको पहले बिठा लेना है आपको, और इसमें जहाँ पे पेंच लगे हुए थे 4 पेंच आपको लगा लेने हैं। बॉडी के 4 पेंच लग चुके हैं। अब हम इसमें लगाते हैं इसका रोटरी स्विच दोस्तों। जिस तरीके से हमने रोटरी स्विच खोला था उसी तरीके से लगा देंगे। तो पहले इसमें बॉडी में रोटरी स्विच लगा लेते हैं और ऊपर से
इसका नट लगा देंगे दोस्तों। इसको नट को आपको अच्छे कस देना है, नहीं तो आप इसको मिक्सी को ऑन ऑफ करते हैं दोस्तों, ये लूज हो जाता है, तो उसको आपको प्लास की मदद से अच्छे कस देना है। तो मैंने ये कस दिया। अब इसके ऊपर की नॉब लगा लेंगे रोटरी स्विच की, तो मैंने नॉब भी लगा दी। और अभी हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं दोस्तों। कनेक्शन करने के लिए रेड वायर जो हमारी थी लाल वाली, वो हम रोटरी स्विच में लगा देंगे। और अब हमारी एक ब्लैक वायर थी दोस्तों, ये हमारे ओवरलोड में लग जाएगी दोस्तों। ये हमारा ओवरलोड है, तो एक इसमें मेन वायर लगी है और एक हमारी जो मोटर वाली वायर थी ओवरलोड में लगा दी। और अब हम अर्थिंग की वायर लगा लेंगे। तो दोस्तों हमारी अर्थिंग की वायर है, अर्थिंग की वायर हमें मोटर पर लगा देनी है, जहाँ से हमने खोली थी वहीं पर लगा देनी है। तो अर्थिंग की वायर भी लगी हमारी। और अब मोटर को हम बंद कर लेते हैं दोस्तों, पेंची में इसमें बाद में लगा देंगे। अभी मोटर को चेक कर लेते हैं चल रही कि नहीं, हमारी जो मिक्सी है हमारी चल गई कि नहीं सही से। तो दोस्तों देखो मैं इसकी वायर लगाता हूँ और आपको चेक भी करा देता हूँ चला के चलती है कि नहीं। तो मैंने इसकी वायर लगा ली और दोस्तों देखना अब आप कितनी आवाज़ इसमें कम हो गई, पहले कितने ज़्यादा साउंड ये कर रही थी मिक्सी हमारी, और अब बिल्कुल साइलेंट चल रही है। और ये हमारे पास में कपलिंग है दोस्तों, कपलिंग भी इसमें लगा देंगे क्योंकि हमारी कपलिंग टूट चुकी थी। अब हम इसमें नई कपलिंग लगा रहे हैं और मैं आपको दोबारा से भी चेक करा देता हूँ। देखो तो उसके साउंड बहुत कम हो गए, पहले बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है दोस्तों। मिक्सी तो रिपेयर हो चुकी है। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।